सीख कबाब फेंकते हुए गुस्से में उठकर लड़का बोलता है, कितना घटिया सीख कबाब बनाया है। भागकर दुकान का मालिक उसके पास आता है और माफी मांगते हुए प्लेट बदलने ही वाला होता है, लेकिन लड़का गुस्से में रहता है। तभी पत्नी आकर लड़ाई को शांत करने की कोशिश करती है। इतने में लड़का गाली देते हुए अपना झूठा पानी का गिलास उठाकर उन दोनों के मुंह पर फेंक देता है। पत्नी पर पानी गिरते ही दुकानदार गुस्से में लड़के को मारने ही वाला होता है, लेकिन पत्नी उसे रोकते हुए कहती है, ग्राहक हमारे लिए भगवान जैसे होते हैं, हमें उन पर गुस्सा नहीं करना चाहिए। दुकानदार पति सिर्फ अपनी पत्नी की वजह से खुद को रोक लेता है। असली बड़प्पन गुस्से में भी अपने आप पर काबू रखने में होता है।